इंसान की मौत के 3 दिन बाद भी उसके शरीर से अजीबोगरीब आवाजें आ सकती हैं। आप सोच रहे होंगे कोई मरने के बाद बोल कैसे सकता है, लेकिन सच्चाई और भी डरावनी है। जब इंसान मरता है तो शरीर पूरी तरह तुरंत शांत नहीं होता, बल्कि उसके अंदर मौजूद बैक्टीरिया धीरे धीरे शरीर को अंदर से गलाने लगते हैं, जिससे गैस बनने लगती है। यही गैस जब शरीर के अंदर दबाव बनाती है तो पेट, गले और फेफड़ों से अजीब आवाजें निकल सकती हैं। कभी कभी ऐसा लगता है मानो मर चुका इंसान कुछ बोल रहा हो। पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टरों ने कई बार बताया है कि मृत शरीर से सांस लेने, कराहने या गड़गड़ाने जैसी आवाजें आ सकती हैं। तो अगली बार अगर कोई कहे कि मरने के बाद शरीर कुछ नहीं करता, तो उन्हें यह फैक्ट जरूर बताना।